कहीं केते मते बेले बेले लगे कि भगवान निजे चाहूँ कि आपको लाइफ में किसी करने को देवे जमती कि आज एक्चुअली जीवार अच्छे मो बड़ बापा घर को किंतु जिमी बिल बाहर थे वर्षा आसीगला पुणी आसी बसगनी। अच्छा फाइनली 2 घंटा पर वर्षा टिकी कोंटी साइड हिजे आम काका मुके गाड़ी धरके सीधा आम डेस्टिनेट को पळै आसिलु। आ सेते बेले टाइम जे थिला 2:15 माने भूक न खले न सरे। आ सेठी पहुंचु कथा रोचे आगे पेट पूजा पर काम दूजा। देखो भाई तमे माने खाओ न खाओ किनु मु पेटे मार अबे साले सबु हेला हेले पर्यंत वर्षा मो पछ छाड़िलान तो फिलहाल बंधु बासे आसी टिके बंधु सहित बंधु मिलन गले एंड तापर आसी के घर टिके चारिपटे बुली बुला देखि आसी म आई पाकर पहुंच गली एंड ई होजन भाई ब्रिटिश अमल लोक बयस लगभग 90-95 वर्ष हो एंड वर्षा पाकर बसी करबे कोन चल गां ठाकुराणी आडे टिके बुली आसीबा सेठी जाई के टिके बुलु बुलु मन आखि पड़ी गले टिके गां रो एते बडो गुडे बाली आड़िया ऊपर मु भाबले चल टिके से जागोटे एक्सप्लोर करबा एठुर पुणी सेपट का हरि अछि दुनिया बुलिला पर रांधुनी टिके हेल्प कली एंड तापर लोक को टिके खेदिया रे हेल्प करी के मौसम देखि के रिटर्न टू होम पुणी देखाव नवा वीडियो।